हेलो फ्रेंड्स, ये मैंने एक ऑर्डर मंगाया है। ये एक हल्दी ज्वेलरी है जो मैंने अपनी कज़न सिस्टर के लिए मंगाई है। ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाई है। ये 342 रुपये की है। इसमें देखो सब कुछ है। एक मांगटी का भी आया है हमें, ये हथफूल हैं, इसका इयररिंग्स है ये दोनों, ये पूरा हार है हमारा ये भी हथफूल है। इतना सेट हमारे को रिसीव हुआ है इसमें बॉक्स के साथ।